ज़्यादा फराई ये या पूरी सीरी क्या कर लेनी जनाब तुसां की दथा दसे हो तो पहले दो भी अब कश्मीर से कितनी को जाओ ए आपका जी काशी साहब तो वो जो इनकी इसकी बड़ा अच्छा है हां आज तो ये जनाब हुआ ये नहीं है मां क्या किसने ना कुमा लगता है पीछे चका पूरी भारी लानी है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी किया के सलाम ये दे गया उम्मीद कर रहे हैं ये सारे भैन भरा सारे ठीक ठाक हो सो शुभाश हो सो ताला ताला ने फुजो मान विचो सो आप लोगों की पता है पिछले दिन एक व्लॉग बनाया सी मैं सा तस्वीर साहब सन ताकील साहब सन ते आज भी असा घर ही व्लॉग बना लगे कियां कि आज भी असा कपड़ा मनिया तक लेकिन आज घाह सन तकने किधरे बारिश भी कपसा है भी बड़ी लियार है पहले तक बारिश लगी हुई हा बारिश लगी हुई है तको इधर इधर छो बारिश बड़ी लगी हुई है असें की ना जनाब जुलिया देसी जा व्लॉग बनाया नाले तुसां की सब्जा दसां उस तो बाद धार दसां माशाल्लाह इधर इतनी जेड़ी है खूबसूरत लगनी है ते बाकी कील सब क्या बने हो कोई भाई उड़ो तुसां बारिश होने वाले नाल बारिश खूब मजे नहीं आज जी ऐसा बड़ा मजा सिखा कपड़े बिल्कुल आज जाने असा व्लॉग बनाने उस तो पहले अगर तुसां साडा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो तो बेल आइकन ने बटन की लाजमी दबाओ जुलिया जी तस्वीर साहब हां जी चलो जी आई जो मेरा काशी साहब ता तस्वीर साहब जाई रहे हैं बाड़ी का कपड़े वास्ते इधर छो तस्वीर साहब कोई ले क्या बाड़ी है दसो बाड़ी की यही कपड़ा का चलने जनाब तुसीं दसने आज तो कुछ मौसम ये जनाब हिला तो को बारिश का मौसम है मंजी का घा कपी रहे होंगे अकील साहब तस्वीर साहब तक घा वगैरह रखिए आज इन्हों की गड्ढा सा चोड़ा तगड़ा पता लगा फिर मौसम वैसे खूबसूरती ने लिहाज तक क्या जाना मौसम सही हो रहा लेकिन गड्ढा ने लिहाज तक क्या जाता भैड़ा मौसम होना है गंद होना है बाकी जनाब तो को सारे घर कपड़ा गड्ढा बहुत तगड़ा उधर फिल्म बननी है क्या बात हो जनाब दसो किस तरह रखने ने खोल जो तस्वीर साहब ने गल्ला रिकॉर्ड करो बौड़न क्या करने लगे उधर बौड़न चाहे बारिश नाल सजने जने सारे छतड़ी चाहिए हेलो है तो कोई जनाब ये जनाब तुसां की दथा दसे हो तो पहले दो भी बड़े देने वाले हो सके कि तकने दथा कुण बड़ा मारना है दथा बनाने असां भी एक दथा मेरा सी ते एक दथा कील साहब सी पहले पहले पता क्या करने से बड़ी तंद पौड़ियां तो मिगी सही तजर्बा भी नहीं ना आपका जी काशी साहब हेलो ये तो कोई तस्वीर साहब की दाद देने ऐसा कि मैं सही दथा बना तकने कितना बनना है ये जनाब तक पूरी गड्डियां दथा बनाया है जनाब ना दराटी है दोस्त से यार कुछ पर लगे हुए हां जनाब तो सब क्या बने हो बड़ा अच्छा है हां आज बात करवाना ही देखना क्या बने हो लगे हुए तो बहुत दूंगा ये सब तुम क्या बने हो ना अल्लाह की रहमत रहनी है उधर आवाम तुसा की सारी तफसील आवाम की आओ ना दुनिया सारे चैनल की लाइक करा करो सब्सक्राइब करा करो
लाजमी हाँ तो कोई काम करने में नहीं करते हैं अदर बया करो ना हाँ बिल्कुल बिल्कुल बारिश भी काफी तेज है जनाब जनाब फसल बनी हुई है खड़े हैं छापर हाँ मैं ये जाता भगवान जी की पालता ना आपको करना पड़े ऐसे का तो बड़ी का आता तो कौन जा रहा है हां वैसे आप याद अच्छा जनाब मौसम बड़ा अच्छा आया तो तुम अपने गाँव ने मंजर भी दसने हो मंजर जनाब मनाजर हो रहे हैं मंजर आई है जी मंजर ही चल बारिश गया लगी है जनाब मक भी तो को काफी बड़ी होनी चाहिए है तो तुसा कर मक्का निशान मारो था मैं तो तक जीवन उस तो बाद जनाब इधर तस्मीर साहब की तो कोई सीधी भूल गए तस्मीर साहब उधर तक होना फिर अगर तक क्या जाता है ये जरा मौसम है जैसे अगर बनो की खूबसूरती ना लिहाज नाल बेहतरीन मौसम अगर तुसा की असा अपने गाँव ने चंद मनाजर दसा तुसा तो को माशाल्लाह झाड़ बिल्कुल जेड़े ना पहाड़ा ने नाल नाल आए हुए तो तको तुसा ये जनाब सारा पूरा गाँव है यार पूरा एरिया इन्हें की दसो इधर मारो फिर मुड़िए इधर पार मारो सारा इन्हें की दसो जनाब तारी कपड़े अभी काशी कर रहा है काशी तगड़ा बनाना है बड़ जो काशी है अगर यार ये काशी तो इसका काशी का ये तो सारी का सारी का अब वो यार बस कपड़ी लेना नहाता ये साहब नहीं आ रही है अच्छा जो को जनाब दसो नाजरीन की ये नहीं है माँ क्या किसने ना कुमा लगता ना ये जितनी बात ही खासा ना कुमा वो लगता नहीं तेरे नाल हाँ यार तो ऐसे चल रहे ना ओए जी कपड़ों का बाल कट हमारी दिया हाँ ये क्या वो किसने साफ हो सुनो आज यार तो जी हाँ आया आया ये बड़ा गलत ही क्या ये गला नहीं हाँ जी हाँ जी अरे मुझे सही लग गया हाँ जी काका से काफी खाना तो पूछी था फर्स्ट लगा तो मैं आज को जी आज हाँ एक और भी को सर्दी लगी है कोनी ये देखो ये सर्दी लगी है कोनी कौन सी कदी रजाई दियो कंबल हाँ जहाँ बाल हाँ बारिश बारिश सवेरा स्कूल लगता है आय अल्लाह मास्टर ने तो स्कूल अच्छे था क्या बनती फिर स्कूल जाना या पीले ही जाना तो तुसा नहीं जाना छुट्टी है पहले से बड़ा बन लगे हैं जनाब इधर जो अच्छी तो गड्ढा बनी ये गड्ढा किस बनी ना जी दसो जी असा गड्ढा बनने हैं तुसा की दसने हैं कि किस तरह बनी ना गड्ढा जी भी आया ये तस्मीर साहब ये किन सो माशाल्लाह जी आहा ठीक है सो जी सही पढ़े हो ना तुसा जा और तुसा जा सोना जी ये निका जाया बड़ा दा कौन ये है रात में नवाल सो जुड़ी जाया ते शैम्पू ना नवाल सो ठीक है चलो बिस्मिल्लाह करो अच्छा जाना है तुसा सिरा पर चलो जी चलो खलो ये आप छोटी लगे हो ए जी मन कला जी पढ़ो ना जी ये पढ़े जी ए जी ज्यादा फरा है ये ओए हटा करने हो चलो जी बाहर निकलो बाहर कौन जी तुम जो सारे रख लो ये जी सो चलो नहीं जाओ ना लो जी फिरो जी फिरो क्या भी हो गया ये लो ये लो थोड़ा जी ये लो ओ ये लो
ਪੁਰਾਣੀ ਜੇ ਇਹ ਆ ਖਾਲੀ ਰਾਤ ਸੂ ਜੀ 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 ਨਾ ਬੇ ਅਲੀ ਕੁਸਾ ਲਾਸੂ ਇਹ ਜਨਾਬ ਹੈ ਕੁੜੀਆਂ ਵੀ ਲਾਣੇ ਆ ਆਈ ਤੇ ਨੀ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਤੇ ਇਹ ਖਾਲੀ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰਨੇ ਰਹਿਣੇ ਹਾਂ ਗੱਡਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਜੋ મને અબર મંજી ભાઈ મંજી પી ਮੰਜੀ ਭਾਈ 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 અરે અરે તો શું કા બેન દિયા को को અરે કોણ કર અસર કા પીછી गाड़ी कपड़े तो जो है गाड़ी में वो गाड़ी उसमें से लिखी बात અસર गाड़ी કા में અસર जीप पीढ़ी का सारा होना ખાલો પી એને ના थोड़ी कपड़ा हेलो એને ના સાથ और देख रहे हैं हम गई बाय वो रख या की साफ की साफ बस इसे खाली खाली है मंजी खाली है हां ये बात है अरे जा तू नहीं जाता खाली है जा अच्छा खाली है ये पकी है यहाँ खानी है खानी हाँ मंजी की कहा था भाया यार लेकिन उन्होंने मंजियां ना कोठा जड़ा ना किया पर दी थी चोना या अगर मंजियां बनो उठा कितनियां उन्होंने से जेरी उठा ज्यादा पहले मिट्टियां सा फिर मिट्टियां नहीं था बनी या पर तब तो जो भी तो संया जो सा ना आज जनाब उसने बैठ था अरे मोशन तो कितना आदमी तो ये देखे छोटा मोटा दास आप खुद फिरने हो हैं नामी दे ए तू थोड़ी चटड़ी नहीं नवी था ला धरू मिट्टी को लबी दा हुनी थू मिट्टी परसो किया यार ए मिट्टी परसो चलो जी कासा नहीं उधर का बुना पानी सुसा काला पानी से तो आज रात तो को ब्रेक किया था ये के चल को आया क्या का तक बेसी दादा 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 अब तो जो है ना को इतना हुआ जो लेकिन अब ये मिट्टी पाले नहीं ये बड़े ये किसी को दास किसी ने खा ना पाले मिट्टी नहीं होता करने ओ ये तो कुछ हाथ लगा ये जाओ ये तो ए मैं दुबिया की तरह से मिट्टी ना मिट्टी नहीं लगा जी चलो चलो जी दौड़ो ना हां जमीन नहीं है सब्जी है जी हां तो सुनो पता पीछे तो साइड में उठा तो क्या बना ले हां ये तो ये पूरा खपा याद है तो जी ये भी आप तो ना लगे इधर कल से ये करना नहीं सारी दो बाथरूम पा पानी में चार ज्यादा कितने सर्दी है किया अरे अल्लाह कल ही बारिश ना वाह जी वाह तो करो चलो जी हो जाता कल कितने सब जो सिरा पर करो अपन सोला चलो तो कुछ बात हो बहुत पारा हाँ जनाब सीढ़ आंदी है सीढ़ लासा तो ऊपर डरता सही
स्पीकर लाया जी ला बारी है टट्टे दा अच्छा जब हाँ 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 वाह कैसी वाह ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਹੈ ते मजा है ਕਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਮੰਦਾ ਆ ਕੋਣੀ अब मैं जा ਚਲੋ ਇਹ ਤਾਂ ਬਦੇਗੀ ਸੁੱਕ ਮੈਂ ਤਾਂ योरो सो ਇਹ ਤੋਂ ਰੁਕ ਸਕਦਾ कैसे तो यार मैं यार जा ਨਾ ਤਸਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ मैं भी चल चलो चलो Ketua kasih tua ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਦਾ ਠੀਕ ਹੈ anak saya dia sebut ਪਹਿਲੇ ਜਨਾਬ ਕਰਦਾ ਨਿੱਕਾ ਸਾਬਰਾ ah gitu ਬੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ mana ngerti kasih ngerti ya dia ਹਾਏ ਹਾਏ ah या तेरे की apa lagi kau saya tahu ਰਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ saya ਅੱਜ jauh ਖਾਣਾ ਬੱਜੇ ਖਾਣਾ ਦਾ oh jauh berarti jauh ਰਾਮੇ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਠੀਕ ਆ ਅੱਛਾ terus ਬਸ ਨਾ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ ਆਲੇ udah ada sini ਅਸਾਂ ਆਪੇ ਡੋਲ ਸਾ saya jauh kasih jawab saya Kashmir ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਲਿਆ ah कश्मीरी जणो और कड़ा कश्मीर ना छटे ना saya ini केड़ा लाए saya biasa kasih wah asal beri sabun apa asal sih ਨਾ ਨਾ ਪਿੱਛਾ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਚੌੜਨਾ udah kena hati ni so kena tu beri beri ya ਆਹ ਹਾ ready itu dia mana itu ਦਾਦਾ ਜਾ ਕੇ ਸਭ ਛੋੜ ਛੋੜ ਤਗੜਾ ਨਜ਼ਰਾਂ ਬੁੜਿਆ men ਚਲੋ ਕਿ ਅੱਛਾ ਤਸਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਛੋ तस्वीर दा ਹਾਏ ਤਸਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਚਲੋ चलो ਕਰਸੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਮਿੱਟੀ ਲਾਣੀ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ लाने जी तक के aduh susah kamu dulu asal mati tapi mati banget kakak puri bari launi ya ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੂਰੀ ਬਾਜੀ ਲਾਣੀ ਹੈ ਲੱਗੀ ਵੀ ਯਾ ਸਾਹਿਬ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ memang ada mandi tahu ayo banyak ini tuh ਨਾ ਕਿ ਦਾਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਮ ਮਿੱਟੀ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਖੱਜਿਆ ਸਾਰਾ ਥੱਲਾ ਖੱਜਣਾ ਆ kenapa sona ਆ ਸਾਰਾ ਖੱਜਣਾ ਨੀ ਮੰਜੀ ਵਾਲੀ ਰੂਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੈੱਡ ਖਰਾਬ ਹੋਣੀ ਹੈ ਸਵੇਰਾ ਮੈਂ ਉੱਠਿਆ ਤਾਂ ਮੰਝ ਆਣੀ ਆ ਮਾੜੀ ਬੈੱਡ ਸਾਰੀ ਸਿੱਜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਚਲੋ ਆਈ ਲੜਿਆ ਮਿੱਟੀ ah kasih apa sih dia oh menuju जनाब सीलर दा इथा पर हुन मिट्टी बासो दिया के पानी जड़ा नीचे मंजी दी रूम खराब हो रही है ਬਿਲਕੁਲ ਜਨਾਬ ਇਧਰ ਹੀ ਛੋੜੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਬਣੇ ਹੋ ਤਾਂ अच्छा जी कहा जाए जाप यार से का कटोना जी आप इसे काटा को ਦੇਖੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਨੇ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਪੂਰੀ ਨਾਲੀ ਬਣਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜਿਤਨਾ ਪਾਣੀ ਖੱਲਾ ਆਣਾ ਉਸ ਜੜਾ ਨੀਚੇ ਹੈ। ये सब बचो अच्छा सुना ਇਸ ਮਰਾ ਸਾਇਆ ਚਲੋ Shiru. ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਉਹ ਦਾਬਲਾ ਇਧਰ ਨੂੰ ਜੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ Ada sini. Coba baca baca. ਇਹ ਆ ਪੂਰੀ ਸੀਲੀ ਜਾ ਕਰ ਲੈਣੀ Ada satu hotel. Ikram. ਆਲੇ ਸੱਟੇ ਨਾ ਖਲੋ Sama tiba. ਅਬੋ Tiba. Ini rumah fit hoਣੀ ਹੈ ਉਧਰ ਬਾਉਣਾ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਕੋ ਦੱਸੋ ਜਨਾਬ ਮੰਦੀ ਰੂਮ ਫਿੱਟ ਹੋਣੀ ਹੈ ਇਹ ਕੂਗਾ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੋਤਾਣੇ ਵਾਲੀ ਸੀ ਮਾੜੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਬੈੱਡ ਖਰਾਬ ਹੋਣੀ ਆ ਮੈਂ ਮਾਹੌਣੇ ਸ਼ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਲਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਯਾਰ ਕੁਰਸੀ ਵਾਲੀ ਕਿਨੇ ਪਾਣੀ ਆ ਉਹ ਸੁਬੇ ਸਾਡੀ ਸਾਰੇ ਖਰਾਬ ਹੋਏ ਗਏ ਉਹ ਸੂਏ ਸਾਰੇ ਖਰਾਬ ਹੋ ਆਪ ਕੋਈ ਕਿੰਨਾ तो इतना होता है किस रानी है बारिश है ਆਪਾਂ ਛੱਤਾਂ ਪਰ ਛਤਰੀਆਂ ਰੱਖੀ ਨਾ छतरियां में खींची ना ਹਾਂ Agak sah. Asal काम करने जॉब कम करने हैं अच्छा बस तू जॉब ना करना काम करने छोटे ती खास तू बढ़िया जॉब मेरी तू बढ़िया जॉब हो कौन खा रही है हम लोग खरीदने लगे मत भूखा जनाब यार ये सुनाई रही अच्छा तू का जॉब
चलो सी दियो इजाजत बिल्कुल जनाब ये अगला व्लॉग तुसें अच्छा लगा वै ते अस चैनल गी लाइक सब्सक्राइब लाजमी करो ते बाकी असें जेह्ड़ा कम्म काज करना इहो छोड़ेआ करी ते हून जाता असां धोता हत्थ मुंह धोता इत्थै को मिट्टी शिट्टी लगी हुई नहीं ते बाकी दियो इजाजत कल अस होने वाला